कभी कभी मैं सोचता हूँ कि मैं कर पाऊंगा या मैं नहीं कर पाऊंगा. कर पाऊंगा. आई विल. हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइफ विद शेव्स. नहीं, एक्चुअली इट्स लाइफ विद मान टुडे. थोड़ा ये जो स्पेस मुझे मिला है, आई विल ट्राई टू एंटरटेन यू गाइस. होपफुली आई विल सक्सीड. हे गाइस, हमारा बिल्कुल शांति से पीसफुली अपने प्लेपेन में है. इसका क्या मतलब है गाइस? आई हैव फेड हर. उसको मैंने मॉर्निंग मिल्क दे दिया है, उसकी नैपी चेंज कर दी है और शिव अभी तक सोई हुई है, विच इज़ अ बिग विन. अमायरा खेलेगी. इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा शायद लकीली मे बी आज मैं PS5 खेल पाऊंगा. शायद बहुत दिन के बाद. प्लीज अमायरा, विल यू लेट डैडी प्ले PS5? ओके, शी इज डिसाइडिंग दैट. सो इट कुड बी अ पॉसिबिलिटी, शायद मैं कोई मूवी देखूं और मे बी फ्रेंड्स. यस यस बाबा, यस. Shiv, how do you like the presentation? I know, remember, before you say anything, ये less calorie deficit food है. तो बहुत मक्खन में नहीं बनाया मैंने. मैंने simple olive oil के spray में बनाया. लेकिन फिर भी hope कि मैंने काम ठीक किया. Should I do a taste test? Yes, please. Let's do a taste test. How you know is when you taste the egg. So let me take some egg with some bread. Guys, every taste matters when you're on a diet. You have to savor every taste. Oh no. Yum. You did good. Well, thank you. I would rate it an 8 out of 10. Okay, that's not bad. Just because there's not enough chili flakes on here. But then there's green chili. I told you, right? 3 green chili dali uske mein, uske baad bhi isko aur spicy chahiye. Aur yahan aap dekh sakte hain, I'm just having one bread. So there's just one bread and there's 2 full eggs and 1 egg white. And there's some greens. I know it's just going to be light and easy, and then look at her. Do you miss mummy? Good girl. Yes. Alright guys, I'll see you very soon. Guys, jab bhi main so ke uthta hoon morning mein, the most important thing in the view, this one. Just have a look at this, guys. Beautiful view. So the good part about living in this building, और क्यों हमने घर लिया था, क्योंकि हम लोगों को सामने ही फ्यूल स्टेशन मिला, विच इज़ रियली गुड. फ्यूल स्टेशन के नेक्स्ट बिल्डिंग के बाद इट्स द एंट्रेंस टू द ट्रेन स्टेशन, विच इज़ अगैन द बेस्ट पार्ट, बिकॉज आप जब UK में रहते हो तो ट्रैवल बहुत एक्सपेंसिव होता है और इट्स आइडियल क्योंकि आपकी लाइफ में काम बहुत सारे हैं, बिकॉज आप यहाँ पर सब कुछ खुद ही करते हो, तो इट्स आइडियल कि आप जितना हो सके अपना ट्रैवल टाइम कम करो, बिकॉज आपको उतना पीसफुल टाइम मिल जाता है. इट्स एनीवेज इट्स माय पर्सनल प्रेफरेंस. सबकी प्रेफरेंस अलग हो सकती है, बट इट वाज माय नॉन नेगोशिएबल. तो हम लोगों ने ये सोचा था कि जहाँ भी घर लेंगे ऐसे ही जगह लेंगे कि वहाँ से ट्रैवल या ट्रेन स्टेशन वगैरह एटलीस्ट 5 to 10 to 15 minutes मैक्स डिस्टेंस पे हो. बट वी आर लकी बिकॉज यहाँ से ये सिर्फ 5 minutes है. एंड देन द बेस्ट पार्ट इज इस बिल्डिंग के जस्ट पीछे जिम है. So whenever we want, we just go there and work out. It's fitness and leisure center. तो वहाँ पर swimming वगैरह सब होती है. तो शिवानी अभी swimming सीख रही है, तो मैं भी अपनी swimming tips को improve कर रहा हूँ. It's not tips, basically skills I'm improving them right now. और क्या मैं बोलूँगा इस आपको. Let me show you something. If you can have a look over there, this field. So that's a golf course. This one is a golf course. The good part about this view is कि यहाँ पर कभी भी सामने कभी भी कोई high rise building नहीं बनेगी. So it's always going to be like this, always and forever. So that's the best part. And yes, and we have a little on the ground floor, which means supermarket is just there. So कुछ भी चाहिए हो, fresh breads and everything, we can just fresh bread, fresh grocery, anything, you just go and get it. And we have a car charger as well. अगर किसी के पास इलेक्ट्रिक कार हो तो they can always charge. Not that I have one, but
अगर किसी के पास हो तो वो चार्ज कर सकता है. And that's it. So यहाँ पर मॉर्निंग में आओ and then just enjoy. I think it's really beautiful in the morning. हवा चलती है हल्की हल्की और जब सन जब प्रॉपर सनी होता है तो जो सन की लाइट होती है that's really good because this is east facing. So because of the east facing thing यहाँ पर लाइट पूरे दिन बहुत ज़्यादा होती है. I'm sure you guys must have liked it. Please, if you like it, please do like and subscribe and press the bell icon for Life with Chips and you'll get to see more content. Thank you. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, अगर मुझे कुछ भी शांति से करना है या अपनी वाइफ को सरप्राइज करना है, the most critical thing is Amaira peaceful हो. वो कब पीसफुल होती है? जब वो अपना दूध टाइम पे पी लेती है और उसकी डर्टी नैपी चेंज हो जाती है. So now that she's playing, I'll show you guys what I've done. So I am prepping Shivani's tea. क्योंकि हम लोग डाइट पर हैं तो हम लोग बहुत ही कम कैलोरीज खा रहे हैं. सिंपल ओल्ड फॉर्मूला, कैलोरी डेफिसिट टू लूज सम गुड वेट. व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज सिंपल कैलकुलेशन ऑफ कार्ब्स, प्रोटीन एंड फैट्स एंड फाइबर. तो प्रोटीन के लिए वी हैव दीज हैप्पी एग्स, श्योरली डज मेक्स हैप्पी. I've done some beans, green beans. The green beans, it's actually really good. So this is about like 115 grams of green beans. They only give about 20-25 calories, but a lot of fiber. So really good green food in the morning. Then we have some cucumber, tomato, onion, and 3 green chilies. Yes, Shivani ko thoda spicy zyada pasand hai, isliye Shivani ke half fry mein 3 green chilies drinki, and this is going to be the same thing for me as well. And on top of the eggs, once they're done, uske baad hum upar se hum isme coriander add kar denge. The idea is ki you need to have different colors on your eggs or on your food, whatever you're eating, because it's really more healthy and it gives you good bacteria. That's pretty much it. So easy calorie deficit food. Not any fancy items, क्योंकि उतना टाइम ही नहीं है किसी के पास कि इतने फैंसी आइटम बनाए जाएँ. तो अगर हम लोग 2 months की प्रॉपर डाइट करते हैं और ये हम लोग ब्रेकफास्ट अबाउट 3-4 टाइम्स वीक खा ले रहे हैं, उसके अलावा किसी दिन वीटा ब्रेक्स हो गया, किसी दिन ओट्स हो गए टू चेंज थिंग्स अराउंड, या किसी दिन स्प्राउट्स खा लेते हैं, that's pretty much it. उतना मोर देन एनफ होता है कि हम लोग अपना कैलोरीज को कंट्रोल में रखें और अच्छे से अपनी डाइट को मैनेज करते हुए चलें. सामने का व्यू देखते हुए, दिस इज अ सोर्स ऑफ माई मोटिवेशन. I know ki thoda sa ghar messy hai, but that's how the life is with a child. So all the best guys, see you very soon on Life with Chips. Like I said guys, maine nappy change kar di thi morning mein, lekin Mayra ne doodh peene ke baad ek aur dirty nappy karti hai. Typical moms, aate ke saath hi kaam chalo. And on the other side, that's Shivani's half fry. So jaise maine aapko bataya tha, usme 2 eggs hain. Sorry, 1 full egg, 1 egg white, tomatoes, onions, hari mirch, cucumber, beans uski plate ke liye, saath mein uski chai thodi si mujhse nikal gayi hai. It's fine, koi daan chadegi, but I'll be okay. Thank you, I'm ready for that. Thanks, Baba. I think she's saying thank you to me. Thanks, Baba. Thank you, my love. Hey guys, Amaira ka breakfast. मैंने कुक किया है, दिस इज पोरेज विद सम एग्स इनसाइड. देयर यू गो, द हैप्पी बेबी वेटिंग फॉर हर फूड. तो सुबह सुबह की ड्यूटी, नाउ दैट Amaira इज पीसफुल, आई हैव टू डू क्वाइट अ लॉट ऑफ टास्क. द फर्स्ट थिंग इज डिश वॉशर, सबसे अनोइंग काम बट करना पड़ता है. उसके बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, उसके बाद मुझे लॉन्ड्री करनी है, उसके बाद प्लांट्स में पानी डालना है, उसके बाद ब्रेकफास्ट बनाना है अपना और शिवानी का. एंड बिकॉज वी आर ऑन अ कैलोरी डेफिसिट तो ब्रेकफास्ट बहुत फैंसी नहीं बनेगा. फैंसी तो वैसे भी खाते नहीं हम लोग, बट व्हाट वी यूजली ईट ऑन अ वीकेंड इज या तो देसी घी के पराठे, मक्खन वक्खन लगा के, पानी आ रहा है, या फिर एग्स वगैरह खाते हैं. फिर वो एग्स जो होते हैं वो भी बटर के अंदर मक्खन डाल के बनते हैं बहुत अच्छे से. लेकिन आज क्योंकि ऑब्वियसली हम लोग कैलोरी डेफिसिट पे हैं तो उसमें जो एग्स वगैरह भी बनेंगे वो भी बहुत ही लाइट स्प्रे ऑयल से बनेंगे. एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ गाइस, बिल्कुल दिल की बात,
आई एम श्योर आप सब लोग रिलेट करोगे. आई हैव लिव्ड इन इंडिया फॉर अ रिलेटिवली सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ टाइम, 27 ऑलमोस्ट ईयर्स मैं इंडिया में रहा हूँ. एंड आई एम फ्रॉम अ डिसेंट फैमिली, डिसेंट बैकग्राउंड. एक चीज़ मैंने नोटिस करी इंडिया में रह के कि हमेशा सबके घरों में मेड्स होती हैं, हम सब अपनी मम्मी के लाडले होते हैं, तो मम्मियाँ हमारी काम करती हैं, हम लोग बैठ के सिर्फ खाते हैं, चिल करते हैं, मस्ती करते हैं, पार्टी करते हैं. पर जब से मैं यूके आया हूँ, मैं यूके में रहा, फिर आई फेल इन लव विद माय वाइफ शिव, गॉट मैरिड. लाइफ बहुत डिफरेंट है यूके के अंदर. व्हेन आई से डिफरेंट, लाइफ इज ऑब्वियसली द लग्जरी इज देयर, यू कैन अफोर्ड लग्जरी, बट द थिंग दैट कम्स विद इट एंड द टफेस्ट पार्ट इज आपको हर चीज़ खुद करनी है. यहाँ पे कोई मेड नहीं होती, यहाँ पे कुछ नहीं होता. यहाँ पे आपको अगर आपको मेड हायर भी करनी है तो वो इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी जितनी इंडिया में एक नॉर्मल आदमी आई टी की जॉब में कमाता है, उतना यहाँ पे एक मेड कमा लेती है. तो आप यूजली अनलेस यू आर लाइक अ बिलियनेयर और मिलियनेयर, आप एक मेड अफोर्ड नहीं कर पाओगे. तो ऑब्वियसली जैसे हमारा प्लान बना कि यार वी नीड टू प्लान फॉर बेबी नाउ, अमायरा आई और यहाँ पर कोई सपोर्ट नहीं होता. लेकिन इंडिया में तो चाचियाँ मौसियाँ ताई जी और ये और वो सब लोग होते हैं घर में, तो सपोर्ट मिल जाता है. मदर जो होती है बेबीज को अपने जो है देती रहती हैं किसी ना किसी को, तो कोई ना कोई एक एक घंटे के लिए पकड़ेगा तो भी आपका पूरा दिन निकल गया. यहाँ पर वो सब सिस्टम नहीं है. यहाँ पर आपको खुद ही अपने बच्चे को नरिश करना है, पालना है, और दिन में बच्चे के 3-4 बार फीड हो, आई थिंक बेबी के तो आई थिंक स्टार्टिंग में 6-7 फीड होते हैं, उसके बाद फिर उसकी नैपीज हैं, चीज़ें. तो चीज़ें बहुत डिफरेंट हो जाती हैं. तो लाइफ में यहाँ पर आपको सारे काम खुद करने हैं, आपको बर्तन भी खुद धोने हैं, डिश वॉशर है उसके लिए, बट स्टिल लाइक आपको स्टिल प्री रेंस करके उसके अंदर लगाने हैं, फिर निकालने भी हैं नेक्स्ट मॉर्निंग. उसके बाद उसकी जो बेबी की बॉटल्स होती हैं, ड्रिंकिंग बॉटल, वो सैनिटाइज होती हैं, तो सैनिटाइज होने से पहले आपको धोनी होती है. एंड देन उसके बाद आपको लॉन्ड्री खुद करनी होती है, फिर लॉन्ड्री करके आपको कपड़े भी सुखाने होते हैं. ड्रायर होके ड्रायर भी कर सकते हो, बट आपको फिर वो सब चीज़ें खुद करनी है. आयनिंग भी खुद करनी है. इंडिया में तो हमारे यहाँ वो प्रेस वाली आंटी होती थी हमारे घर के पास, वो आती थी. उनका जो बेस्ट डायलॉग लगता था ना, मतलब आई स्टिल लव दैट, लाइक आई मिस ऑल ऑफ दैट एक्चुअली. बट मुझे आज भी याद है, मैं सो के उठता था और उनका आता था, भाभी जी कपड़े दे दो. मतलब जब भी वो मैं भाभी जी सुनता था उस टाइम पे, आई नेवर यूज टू वैल्यू दैट. बट अब पिछले 5-6 साल से मैं जब भी इंडिया जा रहा हूँ और वो घर पे आते हैं, तो आई जस्ट फील सो लव्ड. आई फील कि यार ये मेरे लोग हैं, एंड आई फील सो हम्बल, आई फील ग्राउंडेड, एंड आई लव ऑल ऑफ देम. एंड आई ऑलवेज मेक श्योर कि मैं कुछ ना कुछ उन लोगों के लिए, सबके लिए लेके जाऊँ यहाँ से. पहले मैं उतनी वैल्यू नहीं करता था, बिकॉज पहले हम थोड़े स्पॉइल्ड ब्रेड टाइप के होते हैं, लेकिन अब सबकी वैल्यू बढ़ जाती है धीरे धीरे. एक और चीज़ बोलना चाहूँगा गाइज, प्लीज़ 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 शो सम लव टू योर वाइफ, शो सम लव टू योर पार्टनर, and importantly show some love to your mother and the people who are working for your family, like your maid. aapke ghar mein jo bhi naukar hai, aapke ghar mein koi press wali aunty hai, uncle hai, jo bhi hai, whatever, just please show some respect, be humble. Humility is more important, and gratitude is always important as well. so aapko ye life mili hui hai to is life ko enjoy karo, is life ko acha banao. I know main thoda sa messy lag raha hu, but That's how it is. Time nahi mil pa raha beard karne ka. Let's see how can I do that very quickly. Thank you.